Hello, everybody. Hello? Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, now see which topic is going on? Thermodynamics. Okay, what all is over in thermodynamics so far? Nothing? Is something over in thermodynamics? Tell me the headings. Yeah. Types of system, work, heat, internal energy. Yeah. Enthalpy. Yeah. And work ke dono derivation for irreversible work and reversible work. Okay, these many things we have done. And last lecture we did enthalpy. And we did change in enthalpy at constant pressure and volume. At constant volume, change in energy at constant volume, we called it as internal energy. And change in total heat content at constant pressure was enthalpy. Okay. And internal energy is measured at constant volume, and enthalpy is measured at constant pressure. Okay, so these many things are over. Then what you learned in definitions today? Heat capacity. Yes. Yes, ma'am. Yes. Who will tell me? Hello. Somebody tell me definition of heat capacity. Somebody tell me. Ma'am, can I? Yeah. The amount of heat energy required to rise the temperature of the system by 1 degree. Great. Anyone, definition of specific heat capacity? Ma'am, may I? Yeah. It is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degrees. Okay. And which is the last definition in this category? Yeah. I couldn't hear. Molar capacity. Yeah, molar heat capacity. Say the definition, somebody. Not me. Okay, tell me. Come on. It is the amount of heat required to raise the temperature of 1 mole of a substance by 1 degree Celsius. Very good. All these definitions are clear to everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Both the derivations of work are clear to everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And what is internal energy? What is enthalpy? What is change in internal energy? Change in enthalpy? Various constants at which it should be measured. Do you know that? Hello? Like internal energy change is measured at? Constant volume. Similarly, enthalpy change is measured at? Constant pressure. Delta U is equal to? Delta U. Q plus W. This is known as? First law of thermodynamics. Delta H is equal to? QP. Delta H is equal to? Delta U plus delta W. We can also say delta H is equal to? Delta U plus delta NGRT. But delta NG is only for? Gases. Ideal gas. Only for the
gases, correct? Not for solids and liquid. Okay. Then I can also say QV is QV. Change in? Internal energy. Very good. QP is? Change in enthalpy. So I can say QP is equal to? जैसे हम बोलते हैं डेल्टा वी. हाँ, सो क्यू वी इज इक्वल टू नो डेल्टा एच डेल्टा. हाँ, क्यू पी इज इक्वल टू डेल्टा एच. तो डेल्टा एच को सब्सटीट्यूट कर दो. क्यू पी इज इक्वल टू आपने कहा डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा वी. डेल्टा यू को भी सब्सटीट्यूट कर दो. सो क्यू पी इज इक्वल टू क्यू वी प्लस क्यू प्लस डब्ल्यू प्लस पी डेल्टा वी. हाँ, क्यू वी प्लस पी डेल्टा वी. डब्ल्यू यानी पी डेल्टा. ओके, हेलो, तो यहां तक आपको समझ आ गया. आज का टॉपिक क्या है? हीट ऑफ रिएक्शन. हु कैन टेल मी डेफिनेशन ऑफ हीट ऑफ रिएक्शन? हीट ऑफ रिएक्शन, हीट ऑफ रिएक्शन, रिएक्शन के टाइम हीट को क्या हो सकता है? दो ही चीजें हो सकती है, या तो वो टैंक टड़ान या तो वो टैंक टड़ान. व्हाट द अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्वड और ऑब्जर्व्ड ड्यूरिंग अ रिएक्शन इज यस यस वेरी ट्रू. हीट ऑफ रिएक्शन इज द इट इज द हीट evolved or absorbed. Heat of reaction kya hai? It is the heat evolved or absorbed during the chemical reaction. During the reaction, heat evolved or absorbed during the reaction. It is denoted by Anyone? याद है हमने SN1 SN2 में किया था हीट ऑफ रिएक्शन. वेरी गुड वैष्णवी. डेल्टा एच मैथमेटिकली कॉन्सिकली मैथमेटिकली डेल्टा एच इज इक्वल टू हाउ टू रीड द सिंबल summation total enthalpy change of product minus summation enthalpy change for the reaction. Correct. इसको और अच्छा बनाना है तो ये डेल्टा लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन किसी किसी बुक में डेल्टा लिखा रहेगा. डोंट गेट कंफ्यूज्ड. आई कैन से समेशन टोटल एंथैल्पी ऑफ माइनस टोटल एंथैल्पी ऑफ रिएक्टेंस. समेशन से कंफ्यूज नहीं होने का. कभी कभी रिएक्शन टू रिएक्शन में कंपैरिजन होगा. दो रिएक्शन जब अलग अलग टेम्परेचर पे हम स्टडी करेंगे तो उनका डेल्टा एच आ जाएगा डिफरेंस. ओके, यस. नाउ इफ द रिएक्शन डेल्टा एच इज पॉजिटिव देन द रिएक्शन इज, एंड इफ इट इज नेगेटिव देन द रिएक्शन इज कम ऑन positive then it's endothermic and negative then exothermic. Okay, definition में कौन से word से match हो रहा है ये? Above I have given you some definition. This positive and negative sign of the delta H is matching with which term of the definitions?
Hello. Absorbed and evolved. Absorbed and evolved. Arre baba, who is who? Endothermic means absorbed and exothermic is evolved. Absorbed yani delta H. Evolved yani ki delta H. अच्छा, what about HP and HR, enthalpy of product or reactant में क्या relation होगा? Come on. HP is greater than HR in first case. Okay. Very good. Can anyone tell me heat of reaction is also called? Enthalpy. Enthalpy is H. Heat of reaction. Change in enthalpy. Reaction ho gaya, matlab change ho gaya. Are bhai, bolo to. Yes, ma'am. Heat of reaction is also known as enthalpy of. Or I can say enthalpy change during reaction. Is it clear till here? Yes, ma'am. Heat of reaction. Ek baar revise kar lete hain. Heat of reaction is denoted by फटाफट डेल्टा एच अपने आंसर देना. हीट ऑफ रिएक्शन इज डिनोटेड बाय डेल्टा एच. इट कैन बी आइदर इवॉल्व्ड और एब्सॉर्ब्ड. इफ इट इज इवॉल्व्ड देन डेल्टा एच इज इक्वल टू नेगेटिव. इफ इट इज एब्सॉर्ब्ड देन डेल्टा एच इज इक्वल टू पॉजिटिव. डेल्टा एच इज पॉजिटिव देन द रिएक्शन इज While in an exothermic reaction, delta H is negative. The heat evolved or absorbed during any reaction is called its heat of reaction is denoted by delta H. Delta H is also known as enthalpy of reaction. Mathematically, delta H is equal to summation total heat content of product minus summation total heat content of reactant. Endothermic is also known as endergic. Exothermic is also known as exergic reaction. Okay. Heat of reaction is intensive or extensive? Heat of reaction is intensive or extensive? Extensive. Huh? Very beautiful. Yeah. Extensive. This much clear? Yes, ma'am. You want to note or you have noted? Noted. Wow, lovely. Okay, let us proceed further. What was our heading, beta? Heat of reaction and its type. So heat of reaction is done. Now what I have to do? Types of heat of reaction. Now we are doing types of heat of reaction.
you know, any type of heat of reaction? Hello? क्या आपको कोई type of heat of reaction पता है? कोई भी पता है आपको? कल एक टाइप ऑफ हीट ऑफ रिएक्शन आया था न्यूमेरिकल में, देखते हैं किसको याद है। डमी डमी टीका टीका, देखते हैं किसको याद है। हीट ऑफ इवेपोरेशन। वेरी गुड, हीट ऑफ इवेपोरेशन। ओके, वेरी नाइस। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। टाइप्स ऑफ हीट ऑफ रिएक्शन में सबसे पहला जो हम पढ़ेंगे वो है हीट ऑफ फॉर्मेशन। Heat of formation denoted by F लिख रहे हैं for formation। एक चीज याद रखो, ये जो heat of reaction है ना, reaction word reaction, और ये जो heat of formation लिखा है, ये दोनों में फर्क क्या हुआ? हीट ऑफ रिएक्शन और हीट ऑफ फॉर्मेशन में फर्क क्या हुआ? कम ऑन यार, मैंने हीट ऑफ रिएक्शन बोला और फिर मैंने बोला हीट ऑफ फॉर्मेशन, तो ये दोनों हेडिंग में फर्क क्या है? नो वन मैम, हीट ऑफ रिएक्शन में चेंज इन एंथैल्पी आएगा और हीट ऑफ फॉर्मेशन में प्रोडक्ट्स का एनर्जी एंथैल्पी आएगा। हीट ऑफ फॉर्मेशन इज द एनर्जी एवॉल्वड और एब्जॉर्ब्ड व्हेन प्रोडक्ट्स आर फॉर्मड। हाँ, मतलब देखो बड़े बड़ा बड़ा छोटा सा फर्क है यार। हीट ऑफ रिएक्शन यानी प्रोडक्ट और रिएक्टेंट के बीच का एंथैल्पी चेंज किसी भी रिएक्शन के लिए, लेकिन हीट ऑफ फॉर्मेशन मतलब प्रोडक्ट और रिएक्टेंट का एंथैल्पी चेंज जब हम प्रोडक्ट बनाते हैं। नहीं समझा? समझा। हीट ऑफ रिएक्शन किसी भी रिएक्शन के लिए हो सकता है, हीट ऑफ फॉर्मेशन। हेलो, हीट ऑफ फॉर्मेशन प्रोडक्ट। देखो, हीट ऑफ रिएक्शन मतलब किसी भी रिएक्शन में चेंज इन हीट एनर्जी, किसी भी रिएक्शन में एनर्जी इवॉल्व और एब्जॉर्ब। जैसे वो रिएक्शन कंबशन हो सकता है, तो मैं बोलूंगी हीट ऑफ कंबशन इज चेंज इन एंथैल्पी ड्यूरिंग कंबशन ऑफ वन मोल ऑफ सब्सटेंस। जब मैं बोलूंगी हीट ऑफ इवेपोरेशन, तो मैं बोलूंगी चेंज इन एंथैल्पी व्हेन वन मोल ऑफ अ सब्सटेंस इज कंप्लीटली हीटेड एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट। हीट ऑफ फॉर्मेशन, चेंज इन एंथैल्पी व्हेन वन मोल ऑफ अ सब्सटेंस इज फॉर्मड फ्रॉम इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स। मतलब यहाँ रिएक्शन कोई भी हो सकता है, लेकिन जब उस रिएक्शन का नाम दे दिया तो स्पेसिफिक उसी काम के लिए हम वो चेंज ऑब्टेन कर रहे हैं। आर यू गेटिंग मी? Yes, ma'am. समझा सबको? Somebody asked me to repeat. समझा? Yes, ma'am. Heat of reaction यानी कोई भी reaction का change in heat energy. Yes or no? Yes or no? Yes. Yes, ma'am. Heading ही बोल रहा है heat of reaction, meaning change in enthalpy for any reaction. लेकिन अगर मैंने बोला heat of fusion, तो क्या कोई भी रिएक्शन ले सकती हूँ? इवेपोरेशन ले लू, कंबशन ले लू, फॉर्मेशन ले लू, न्यूट्रलाइजेशन ले लू, सब्लिमेशन ले लू, वेपराइजेशन ले लू। अरे बोलो भाई, कब तक बोलू? नहीं मैम। तो कौन सा लेना पड़ेगा? कौन सा रिएक्शन ले रहे थे, यही भूल गए ना? फ्यूजन। फ्यूजन, ओके, वेरी गुड। तो अगर मैंने कहा हीट ऑफ फ्यूजन, फ्यूजन मतलब क्या? एनी वन, What is the meaning of fusion? अरे पढ़ा है ना, electrolytes are taken in aqueous or fused state. So what is fusion? Fused state.
melted. Melted. Very good. Matlab, heat of fusion is change in enthalpy when one mole of a hello. Solid is melted. At its melting point. देखो कितने होशियार हो तुम, आंसर दे पा रहे हो फटाफट. सो हीट ऑफ फॉर्मेशन इज चेंज इन एंथैल्पी व्हेन वन मोल ऑफ सब्सटेंस इज फॉर्म्ड. हीट ऑफ फ्यूजन इज चेंज इन एंथैल्पी व्हेन वन मोल ऑफ सॉलिड इज मेल्टेड एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट. लेकिन हीट ऑफ रिएक्शन इज चेंज इन एंथैल्पी फॉर Any reaction. वो fusion भी हो सकता है, वो formation भी हो सकता है, वो neutralization भी हो सकता है, वो solution भी हो, वो hydration भी हो सकता है, वो अरे तुम भी तो बोलो, evaporation हो सकता है, sublimation हो सकता है, come on, combustion हो सकता है, it can be anything. Is it clear? Yes. Yes, ma'am. So heat of reaction is heat evolved or absorbed during a reaction, but heat of formation is heat evolved or absorbed during formation of. अब उसमें कुछ conditions है. Formation कितना, 100 mole नहीं बना सकते, 50 नहीं बना सकते, 10 नहीं बना सकते, एक ही बना सकते. Reaction word clear है या formation word clear idea देता है process के बारे में? Formation word. So, in thermodynamics, whenever हमें जो कार्य करना है वो, whenever reaction का नाम, जब भी ये चीजें mention की गई है तो वो काम one mole में ही होगा. क्या समझा? कोई भी प्रोसेस वन मोल में ही होगा, तभी उस प्रोसेस का नाम लिख सकते हैं हम. वी कैन से यस इट इज कंबशन बिकॉज वी हैव डन इट इन one mole. We can say yes it is heat of vaporization because we have done it in one mole. I can say it is heat of solution because we have done it in one mole. I can say it is heat of sublimation because I have sublimed one mole. I can say heat of fusion because I have fused one mole. I will say heat of reaction because I have either fused or vaporized or sublimed or hydrated or solution or combustion, anything, but I have not taken one mole. Do you know the difference between specific heat and heat capacity? स्पेसिफिक हीट निकालने के टाइम टेम्परेचर कितनी डिग्री से बढ़ाते हैं? सब लोगों की आवाज नहीं आ रही है. स्पेसिफिक हीट निकालने के टाइम टेम्परेचर कितने डिग्री से बढ़ाते हैं? 1 डिग्री. हीट कैपेसिटी व्हेन आई वांट टू फाइंड, तो टेम्परेचर कितने डिग्री से बढ़ाते हैं? 1 डिग्री. देन व्हाट इज द डिफरेंस? स्पेसिफिक हीट. व्हाट इज द डिफरेंस? Specific heat is for 1 gram. When you raise 1 degree in 1 gram substance, when you raise 1 degree in यहाँ क्या आएगा? Correct? Yes, ma'am. In specific heat and heat capacity, दोनों में common क्या है? दोनों में temperature मुझे 1 degree से बढ़ाना है. बॉयज की आवाज ही नहीं आ रही है. दोनों स्पेसिफिक हीट और हीट कैपेसिटी में क्या कॉमन है बॉयज?
we have to increase the temperature by 1 degree. लेकिन specific heat और heat capacity में फर्क क्या है boys? In specific heat, we increase the temperature of the we increase the temperature of 1 gram of a substance, but in heat capacity we take any amount. Of heat or substance? The substance. Okay. Then what is molar heat capacity? Some other person in boys? Amount of heat required to raise the temperature of by 1 degree of 1 mole of a substance. So what is the difference between ये इसमें इसमें और इसमें difference क्या है और common क्या है? सब लोग फटाक से बोलेंगे. I'm हर एक में rise हो रहा है वो common. हर एक में 1 degree temperature rise हो रहा है वो common. Yes और हर एक में amount अलग है. अगर कुछ भी अमाउंट लिया तो हीट कैपेसिटी. अगर एक ही मोल लिया तो मोलर हीट कैपेसिटी. और अगर एक ग्राम यूनिट ग्राम लिया तब स्पेसिफिक हीट. सिमिलरली हीट ऑफ रिएक्शन नाम दिया है मैंने कौन सा रिएक्शन. अरे भाई देखो ना नाम दिया है क्या मैंने इधर हीट ऑफ रिएक्शन. नहीं अगर मैंने नेम दे दिया नेम ऑफ द रिएक्शन दे दिया नेम ऑफ रिएक्शन तो दोनों में कॉमन क्या है. वन मोल लेना. हाँ नहीं वन मोल अगर दोनों में लूंगी तो ये रिएक्शन वर्ड नहीं डालूंगी यहाँ. दोनों में कॉमन क्या है. दोनों में मुझे HP माइनस HR निकालना है. दोनों में कॉमन क्या है. HP minus HR. दोनों में कॉमन क्या है. HP minus HR निकालना है. यानी एंथैल्पी ऑफ प्रोडक्ट माइनस एंथैल्पी ऑफ रिएक्टेंट. यानी एंथैल्पी फाइनल माइनस एंथैल्पी. दिस इज द कॉमन इन बोथ. Yes or no? Yes. अच्छा दोनों में डिफरेंट क्या है. ये वाला जिसका कि नाम है जिसमें कि नाम है कौन सा नाम यार. ये नाम क्या है कौन सा नाम. Which name? Heat of name of reaction. कौन सा नाम. क्या बात हो रही है. क्या नाम. नाम गुम जाए ना चेहरा ये बदल जाएगा. बोलो भाई कौन से नाम की बात हो रही है. नाम करके याद आ गया गाना. प्रोसेस का नाम. हाँ यहाँ पे बात हो रही है प्रोसेस के नाम की. प्रोसेस के नाम की बात. जैसे कि फ्यूजन फॉर्मेशन सब्लिमेशन. बोलो जल्दी बोलो. हाइड्रेशन. करेक्ट. नाम प्रोसेस का नेम दिया है. जब प्रोसेस का नेम दिया है तो HP माइनस HR 1 mole के लिए निकालेंगे. लेकिन जब प्रोसेस का नाम हेलो नहीं दिया है तो एनी अमाउंट के लिए निकालेंगे. इज इट क्लियर. यस. देखो हीट कैपेसिटी एनी अमाउंट. हीट ऑफ रिएक्शन एनी अमाउंट. स्पेसिफिक हीट स्पेसिफिक नेम. Yes or no? Yes. Yes, ma'am. तो सबसे पहले ये difference समझना बहुत जरूरी था. समझा कि नहीं? Yes, ma'am. Okay. So, what is common in enthalpy change for a reaction whose name is given, and what is the difference in enthalpy of reaction? कॉमन थिंग. एंड व्हाट इज द डिफरेंस. वी टेक 1 mole व्हेन द नेम इज गिवन. हां एंड
एंड एनी अमाउंट इफ द नेम इज नॉट यस मतलब चाहे हीट ऑफ रिएक्शन हो या हीट ऑफ स्पेसिफिक रिएक्शन का नेम हो दोनों में एचपी माइनस एचआर करना है दोनों में फाइनल माइनस इनिशियल करना है लेकिन अगर रिएक्शन का नाम दिया है तो वो प्रोसेस एक मोल में करना है और अगर प्रोसेस का नाम नहीं दिया है तो कोई भी प्रोसेस कितने भी मोल में कर सकते हैं यस और नो यस मैम तो आगे बढ़े यस मैम ओके सो नाउ यू कैन राइट विद मी बिकॉज़ यू हैव अंडरस्टूड आई एम राइटिंग द डेफिनेशन It is the heat change. What is the meaning of heat change? Heat change. Do hi ho sakta hai heat change mein. Heat absorbed or evolved. Very good. Vishnavi, very good. Aaj ekdam full form mein ho to maja aa raha hai lecture lene mein ekdam. Heat of formation. It is the heat change that is evolved or absorbed. Accompanying the formation of bolo kya likhu formation of one mole of a compound Very good. Formation of one mole of a substance. Not necessary compound, yaar. Kuch bhi ho sakta hai, ki nahi? One mole of a substance. From its substance kahan se banega? From its elements. Under given conditions, of temperature and pressure. Is it clear? Yes. Yes, ma'am. Is it clear? अभी यही definition अगर होता देख रहे हो standard heat of formation देखा तुमने अरे कहाँ गए सा गायब yes, ma'am. तो ये सिंबल में देखो क्या चेंज होगा क्या चेंज हुआ अरे क्या चेंज हुआ सिंबल में वो ऊपर डिग्री आ गई वो ऊपर नॉट आ गया नॉट सॉल्यूशन कॉलिगेटिव में ये नॉट का मतलब बताया है याद है नहीं वो सॉल्वेंट का होता था प्योर का होता था यहां पर इसका मतलब है स्टैंडर्ड कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर किसी को याद है स्टैंडर्ड कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर कितना है टेम्परेचर इज टू जोर से बोलो
अरे जल्दी बोलो ना माय डियर, यू टू जस्ट रिपीट द आंसर. रॉन्ग कैल्विन. टू 98. ये नहीं है. यस और नो? ये है या नहीं है? यार तुम आंसर नहीं दे रहे हो. देखो मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में कुछ कहा था, कुछ चीजों का ध्यान रखना, तुम ध्यान ही नहीं रख रहे हो. दिस इज नॉट द राइट आंसर. आंसर इज 298 केल्विन. अच्छा तो मुझे तुम्हें याद है अगर 273 केल्विन और 1 एटमॉस्फेयर बोला तो क्या होगा वो? और एसटीपी और एनटीपी को, एसटीपी को रीड कैसे करते हैं? स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ टेम्परेचर. स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर. और 298 को रीड कैसे करते हैं? स्टैंडर्ड कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर. इज देयर अ डिफरेंस? है ना भाई, यहाँ यूनिट वर्ड है, वहां पे कंडीशन वर्ड है. डिफरेंस है कि नहीं है? यस मैम. ओके अच्छा, अब डेफिनेशन में देखो क्या चेंज होगा. इट इज द हीट चेंज दैट इज इवॉल्व्ड और अब्सॉर्ब्ड एकॉम्पनिंग द फॉर्मेशन ऑफ वन मोल ऑफ अ सब्सटेंस फ्रॉम इट्स एलिमेंट्स अंडर और एट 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 कम ऑन अंडर 298 केल्विन ऑफ टेम्परेचर एंड 1 एटमॉस्फेयर. हां, एट 298 केल्विन एंड 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर. इज इट क्लियर? Yes. Yes, ma'am. चलो डेफिनेशन लिख देते हैं. मैं लिख दूं ना फटाफट कि तुम्हें कुछ समझाना बाकी है अभी, बोल दो. लिख दीजिए मैम. ओके, एकम्पनिंग द फॉर्मेशन ऑफ वन मोल ऑफ अ सब्सटेंस फ्रॉम इट्स एलिमेंट्स at 298 Kelvin and 1 atmospheric pressure. And 298 Kelvin and 1 atmospheric pressure is denoted by making a knot at the copadia of the symbol. Yes or no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. चलो जैसे ये लिख के हो जाए हमें बोलो, सो हम आगे बढ़ेंगे. डन मैम. वेरी नाइस. नाउ सर्टेन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट फॉर्मेशन. स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन यू कैन राइट विद मी. All elements
an elemental compound, standard heat of formation of all elements and pure elemental compounds is taken as 0, 0. Next important fact, in case of allotropes, the enthalpy of formation of most stable allotrope is taken as 0. तुमको पता है सपोज मैंने कार्बन बोला, कार्बन के दो काफी अच्छे स्टेबल एलोट्रोप है, ग्रेफाइट एंड डायमंड. डू यू नो कौन ज्यादा स्टेबल है दोनों में? Diamond. No. Graphite. बताएंगे कैसे जल्दी. Okay, graphite is more stable than diamond. अब तुमको एक क्वेश्चन पूछूं, मस्त क्वेश्चन. डेल्टा एच एफ ऑफ वन ऑफ द मॉलिक्यूल इज नेगेटिव एंड डेल्टा एच एफ ऑफ सम अदर मॉलिक्यूल सेकेंड वन इज पॉजिटिव. टेल मी वन इज ग्रेटर देन टू इन इट्स एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन और वन इज लेस देन टू, किसका वैल्यू ज्यादा है? ये कंपैरिजन मैं स्टेबिलिटी का कर रही हूं, ये स्टेबिलिटी है, स्टेबिलिटी है. सो वन इज मोर स्टेबल देन टू और टू इज मोर स्टेबल देन वन? टेल मी. कॉमन सेंस है यार. वन इज मोर स्टेबल देन टू. हाँ, क्योंकि वन का एनर्जी नेगेटिव है, मतलब वन को बनाने के टाइम एनर्जी निकला. अरे स्टेबिलिटी इज लॉस ऑफ एनर्जी ना. हेलो एवरीबॉडी. यस मैम. सो दिस इज राइट. क्लियर और नो? यस यस. यानी कंपाउंड्स विच आर फॉर्म्ड बाय इवोल्यूशन ऑफ एनर्जी आर मोर स्टेबल देन द कंपाउंड विच आर फॉर्म्ड बाय If I give you one line, explosives are made by evolution or absorption of energy. Tell me, explosives are made by evolution or absorption? Explosives are absorption. Made by absorption of energy. Very good. Is this clear? Yes, ma'am. Have you written? Yes, ma'am. Okay. Next. We will study heat of combustion. Can anyone answer? Let us see.
Ma'am? Yeah? Is it heat evolved by complete combustion of one mole of the substance? Yes. Why not absorbed? अरे किसी चीज को जलाएंगे तो absorb कैसे हो सकता है यार? If you burn something, obviously it will evolve it. Yes or no? Can't hear. The boy cannot hear me. Ruthvik, can't you hear me? Yes, ma'am. Yeah, I can hear you. Sorry. Okay. It is the amount of heat liberated is the amount of heat. Hello. Liberated. Evolved. Liberated. Expelled. Given out. When? One mole. Of a substance is completely burnt or oxidized in air. Correct? Yes. Clear, na? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. It is denoted by delta H. Kya aapko kuch samajh aa raha hai? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Have you copied this? Yes. Yes, ma'am. Okay. तो आगे बढ़ते हैं. यार वो लिख लिया था ना बच्चा पार्टी. Yes, ma'am. Okay. Now we do heat of solution. क्या करेंगे? Heat of solution. तुम आइडिया लगा सकते हो क्या होगा? समथिंग दैट कम्स टू योर माइंड. कुछ तो कहो. अरे कुछ तो कहो. मैम हाँ. इट शुड बी रिलेटेड टू डिसॉल्विंग ऑफ द सॉल्यूशन राइट. डिसॉल्विंग ऑफ सॉल्यूशन. Sorry. The compound should be dissolved in the solution. Yeah. It is the heat change. Combustion हमेशा exothermic होता है, लेकिन ये positive negative दोनों हो सकता है, क्योंकि कुछ चीजों को पानी में डालने से वो heat absorb करके dissolve होंगे और कुछ dissolve होने के time heat evolve करेंगे. Yes or no? Yes. Like dissolution of ammonium chloride in water is endothermic, but dissolution of calcium oxide, chuna in water is exothermic. Right na? Yes. और ऐसे भी किसी को चूना लगाएंगे बेटा तो वो exothermic ही होगा. Yes or no? अब समझ गया होगा. So enthalpy of solution लिख लेंगे साथ में. It is the enthalpy change when one mole
of a substance is dissolved in large excess. Why we take large excess of solvent? क्योंकि अगर पानी कम होगा ना तो डिसोल्यूशन कंप्लीट नहीं होगा. कंप्लीट नहीं होगा तो जैसे जैसे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी वैसे वैसे डिसोल्यूशन हाँ क्या होता जाएगा. जैसे जैसे मैं पानी डालूंगी वैसे वैसे डिसोल्यूशन अरे भाई नमक को पानी में मिलाना है तो पानी चाहिए. अब जैसे जैसे पानी की मात्रा बढ़ाऊंगी नमक पानी में डिसॉल्व होगा. मतलब जैसे जैसे पानी बढ़ाऊंगी वैसे वैसे उसका डिसोल्यूशन और बढ़ेगा बेहतर होगा. मानो एक चम्मच नमक मैंने एक कप पानी में लिया तो हो सकता है डिसॉल्व करना जरा मुश्किल है, लेकिन उसी एक चम्मच को अगर मैंने एक ग्लास पानी में डाला तो हो जाएगा डिसॉल्व. मतलब जितना ज्यादा सॉल्वेंट होगा उतना डिसोल्यूशन ज्यादा होगा और कंप्लीट भी होगा. क्यों? अगर डिसोल्यूशन कंप्लीट नहीं हुआ तो क्या प्रॉब्लम होगा? सॉल्यूशन अच्छे से नहीं बनेगा. नहीं, हमने वो जो हीट चेंज निकाला ना बेटा वो हमने 1 मोल का निकाला ही नहीं क्योंकि हमारा पूरा 1 मोल डिसोल्व ही नहीं हुआ. आर यू गेटिंग मी? Yes, ma'am. Yes. तो वो 1 मोल पूरा डिसॉल्व होना चाहिए. इसके लिए हम ले रहे हैं लार्ज एक्सेस ऑफ सॉल्वेंट जिससे कि एक ऐसी स्थिति एक ऐसे स्टेज रीचिंग अ पॉइंट आफ्टर विच इफ आई एड वाटर फर्दर डिसोल्यूशन डजंट टेक प्लेस. इतना पानी डाल के डिसॉल्व करके एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन मेजर कर लो कि उसके बाद जब तुम पानी डालो तो ना हीट इवॉल्व हो और ना हीट एब्जॉर्ब हो. आर यू गेटिंग मी? यस मैम. यस मैम. इट इज द एंथैल्पी चेंज व्हेन 1 मोल ऑफ अ सब्सटेंस इज डिसॉल्वड इन लार्ज एक्सेस ऑफ सॉल्वेंट सो दैट फर्दर डाइल्यूशन so that further dilution of solution kya likhu bolo produces no what इतना पानी डाल के हीट इवॉल्व या एब्जॉर्ब कैलकुलेट कर लो कि फिर उसके बाद अगर पानी डाला भी डाइल्यूट किया भी तो देयर इट विल प्रोड्यूस नो हीट ऑफ रिएक्शन दैट इज इट विल प्रोड्यूस नो हीट चेंज. डोंट से इट विल नॉट प्रोड्यूस एनी हीट. इट विल नॉट प्रोड्यूस एनी हीट चेंज. लिख लिया? यस मैम. ओके अब हम लिखेंगे एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन. कैन एनीवन से मैम इट इज द अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्व्ड और अब्सॉर्ब्ड व्हेन वाटर इज एडेड. नहीं ये, देखो वाटर ये तो तुम बोल ही नहीं सकते अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्व्ड अब्सॉर्ब. तुम जब तक 1 मोल वर्ड नहीं बोलोगी तुम हाइड्रेशन यूज ही नहीं कर सकती. वही गलत हो गया. समझा मैंने क्या कहा? यस मैम. अरे भाई सबसे इम्पोर्टेंट है 1 मोल तो कहीं आया नहीं तुम्हारे डेफिनेशन में. बोलो सोचो और बोलो. हाइड्रेशन में होता क्या है वो बोलो.
वॉटर इज एडेड. हाँ मतलब क्या सॉल्यूशन और डाइल्यूट हो जाता है वो तो एंथैल्पी ऑफ डाइल्यूशन होगा. एंथैल्पी चेंज व्हेन वन मोल ऑफ एनहाइड्रस सुखा सॉल्ट कंबाइंस विद required number of moles of water to form kya bana rahe ho hydrated salt. Is it clear? Yes, ma'am. लिख लो तुम्हारे हिसाब से हाइड्रेशन एक्सो होगा या एंडो होगा. ये तो दोनों होगा ये वाला. What about this one? Hydration is always exothermic. लिख लिया? Yes, ma'am. Yes. अभी तीन definition करेंगे साथ में. कौन सा number चल रहा है अपना? Fifth ना? नहीं sixth. नहीं fifth. Yes. Heat of fusion सब एक दूसरे के भाई बहन है चंगू मंगू. हीट ऑफ वेपराइजेशन कैन यू गेस नेक्स्ट वन क्या होगा. कभी कभी तुम्हारे तुक्के राइट होते हैं. चलो बोलो किसका क्या डेफिनेशन है. दैट्स ऑल फॉर टुडे यहां तक करेंगे आज. बोलो फटाफट मैम. यस heat of fusion should be the heat required to convert one mole no of heat that required enthalpy change pehla yeah. word yahi hoga enthalpy change in enthalpy change in heat of reaction enthalpy change are you getting me. Yes ma'am. Bolo. The enthalpy change required to convert. No. The enthalpy change required hoga ya kya hoga chodo. Enthalpy change when one mole ye nahi bola to kuch nahi hua of solid kyunki fusion sirf solid ka hota hai. Are you getting me? Yes ma'am. Of solid substance is melted at its when melting. One mole of solid substance changes into its liquid state and hello at its melting point. Is it clear? Yes ma'am.
चलो नेक्स्ट डेफिनेशन हीट ऑफ वेपराइजेशन. मैम या एंथैल्पी चेंज व्हेन वन मोल ऑफ लिक्विड सब्सटेंस चेंजेस लाइक इज टर्न्ड इनटू वेपर फॉर्म एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट. हीट ऑफ सब्लिमेशन. Enthalpy change when one mole of solid substance is directly converted into its vapor state at a temperature below its melting point. Symbol delta H Poisson. Delta H vaporization. Delta H sublimation. Is it clear? So we have heat of fusion, heat of vaporization, and heat of sublimation. Heat of fusion enthalpy change when one mole of a solid substance changes into its liquid state at its melting point. Heat of vaporization enthalpy change when one mole of a liquid substance changes into its vapor state at its boiling point. Enthalpy change when one mole. ये वन जरा डबल डबल लिख दिया है, एक ही काफी है भाई, इतना हार बन नहीं है. When one mole of, याद है किसी को मैंने क्या कहा था? When one mole of a solid substance is directly changed to its vapor phase below its boiling point. No, below its melting point. Boiling thodi hai yaar. Ye word bahut important hai. Temperature. Okay. Have you written? Done, ma'am. Ma'am, can you wait? Yes, yes, I am waiting. Yes, done. Done, ma'am. Okay, bye bye, everybody. Bye bye, everybody. Bye, ma'am. Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Bye.